हेलो फ्रेंड, हमारे दीपजरंग चैनल में आपका स्वागत है। हम आपको सोलर मॉड्यूल दिखाना चाहते हैं। ये सीढ़ियाँ हैं, ये केबल ट्रे है जो मॉड्यूल के वायरों से जुड़ी होती है, सीधे इन्वर्टर की ओर जाती हैं। ये हम आपको इन्वर्टर की ओर लेकर चल रहे हैं। ये देखिए, प्लेटें ही प्लेटें हैं, मॉड्यूल प्लेटें हैं। ये सीधी ये केबल ट्रे इन्वर्टर के अंदर जा रही है। ये 12 नंबर इन्वर्टर है। ये देखिए, 12 नंबर इन्वर्टर आपको दिखाना चाहते हैं। ये देखिए, 12 नंबर इन्वर्टर है। इसके फैन भी देखो, ये फैन रनिंग कर रहे हैं। इसमें कुल स्ट्रीम लगी हुई हैं, हम आपको देखकर बताएंगे। इसमें कुल स्ट्रीम 12 स्ट्रीम लगी हुई हैं जो सोलर मॉड्यूल से आती हैं। ये इसमें टोटल लग सकती है इसमें 14 स्ट्रीम। ये एसी वायर है जो नीचे जा रहा है, डीसी से एसी सप्लाई को ये चेंज करता है इन्वर्टर। ये देखिए, इसका टर्मिनल बॉक्स है। ये इसकी केबल ट्रे में ये वायर है जो मॉड्यूल से आती हुई हैं। अब आपको दिखाना चाहते हैं, हमारा 12 नंबर इन्वर्टर रन कर रहा है, रन करता हुआ दिखाई दे रहा है डिस्प्ले में। ये देखिए, थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा है साफ। ये देखिए, अब इसमें लाइट जल गई है। अब इसमें रन दिखाई देगा आपको। थोड़ा दिखने में थोड़ी समस्या है। ये देखिए, इसका स्टैंड बनाकर इसको यहाँ ऊपर रखा है ताकि पानी से ये भीगे नहीं। ऊपर इस पर टैन का सेट लगाया हुआ है।